हेलो गाइस, कैसे आप सब लोग। आई होप आप सब बढ़िया होंगे। सो आपका स्वागत है सीधी शिक्षण पर। सबसे पहले प्लीज़ आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट्स कीजिए। सो गाइस चलिए आज हम बनाते हैं लौकी की दाल, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, हेल्दी एंड इंस्टेंट बनने वाली है और इजी है। सो यहाँ हमने 2 से 3 घंटे पहले हमारी तुअर की दाल भिगो रखी थी। सो हम उसमें अच्छे से वॉश करके तुअर की दाल डालेंगे हमारे कुकर में। देन बारीक जो हमारी चॉप की हुई लौकी थी उसे हम डालेंगे और हम ऐड करेंगे यहाँ 2 टमाटर अच्छे से वॉश करके। देन उसके बाद हम एक लेवल तक पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, एक लेवल तक उसके आ जाए इतना हम पानी डालेंगे। एंड लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और आधा चम्मच हल्दी। और ये दोनों ही चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करके इसको हम कुकर बंद कर देंगे। देन उसके बाद हम इसमें ले लेंगे 4 से 5 सीटी। और आप देख सकते हैं हमारी सीटी हो चुकी है। उसके बाद हमारी यहाँ दाल अच्छे से पक चुकी है, दाल और लौकी सारी चीज़। अब हमें ये जो दाल घोटनी होती है उसकी सहायता से अच्छे से इसे मैश कर देना है। और उसके बाद हम यहाँ लगाएंगे तड़का। देन कढ़ाई में तेल लगा के हम इसमें डालेंगे लहसुन, जीरा, राई, हरी या लाल मिर्च, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। और उसके बाद डालेंगे हम यहाँ बारीक चॉप हुए प्याज, और हमारे जो बॉयल हुए थे इसमें जो टमाटर हमारे, वो इसी टमाटर को हम इसमें ऐड करेंगे। सो हम यहाँ टमाटर भी डालेंगे, वही वाले जो हमने दाल के साथ बॉईल किए हैं, और अच्छे से हम सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। उसके बाद बस गाइस इसमें आपको मसाले ऐड नहीं करने हैं, बस इतनी ही चीज़ डालना है। और उसके बाद हम डाल लेंगे हमारी लौकी की दाल, जो कि हमने भी पकाई है। सो इसको अच्छे से हम थोड़ा 5 से 10 मिनट तक पकने देंगे इसमें अच्छे से। उसके बाद हम लास्ट में यहाँ हमारे धनिया से गार्निश करेंगे। सो गाइस आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी बनती है। एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू सो मच।